اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن اللهم أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمہ ہونا ایک اور شاعر کہتا ہے یہ قدم قدم بلائیں یہ سوادے کوئے جانا یہ قدم قدم بلائیں یہ سوادے کوئے جانا جسے زندگی وہ پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سرزمین پر نظر ڈالی اور آدم کے بیٹے گمراہیوں میں جا چکے تھے طاقتور کمزور کو کھا رہا تھا ظلم و ستم عام تھا لا علمی اور جہالت کا دور دورہ تھا لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا اور ہر طرح کی برائیاں عام تھیں شراب ان کی گھٹی میں پڑی تھی اور دوسروں کا مال ناحق کھانا کسی کا حق ادا نہ کرنا قسم قسم کی برائیاں عام ہو چکی تھیں اللہ تعالیٰ نے عرب کو دیکھا عجم کو دیکھا سب پہ اللہ ناراض ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر دیکھا کہ اس روئے زمین پر سب سے اچھا دل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب مبارک قلب اطہر سب سے اچھا تھا اللہ تعالیٰ نے اپنی نبوت و رسالت کے لیے آپ کو منتخب فرما لیا اور پھر آپ کے صحابہ کا دل باقی انسانوں کے مقابلے میں سب سے اچھا تھا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کا ساتھ دینے کے لیے اپنے نبی کی دعوت پر لبیک کہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان صحابہ کرام کو منتخب کیا چنانچہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آواز لگائی کہ اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں نہ حیوانات عبادت کے لائق ہیں نہ جمادات عبادت کے لائق ہیں نہ مورتیاں عبادت کے لائق ہیں نہ فرشتے عبادت کے لائق ہیں نہ اولیاء عبادت کے لائق ہیں نہ انبیاء عبادت کے لائق ہیں کوئی عبادت کے لائق نہیں عبادت کے لائق صرف ایک اللہ ہے نہ چاند عبادت کے لائق نہ سورج عبادت کے لائق نہ کواکب عبادت کے لائق نہ اسنام و اوثان عبادت کے لائق کوئی عبادت کے لائق نہیں کسی کی پوجا نہیں کی جانی چاہیے پوجا عبادت خوف امید دعا جس سے کرنا چاہیے وہ صرف ایک اللہ کی ذات ہے جب اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعوت پیش کی تو اس دعوت کو قبول کرنے کے لیے جو پاک باز ہستیاں آئیں انہیں صحابہ کرام کہا جاتا ہے صحابہ کرام نے اس دعوت کو قبول کیا لیکن یہ دعوت قبول کرنا آسان نہیں تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمائش رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن پاک میں الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون الف لام میم کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ صرف اتنا کہہ دیں کہ ہم ایمان والے ہیں اور انہیں چھوڑ دیا جائے گا ان کی آزمائش نہیں ہوگی ان کو آزمایا نہیں جائے گا ان کو جانچا نہیں جائے گا ان کا امتحان نہیں ہوگا اللہ نے کہا ایسا نہیں ہوگا ہم نے تم سے پہلے کے لوگوں کا بھی امتحان لیا یہاں تک کہ واضح ہو گیا کہ کون اپنے اس اقرار میں سچا ہے اور کون اپنے اس اقرار میں جھوٹا ہے فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ اللہ تعالیٰ اچھی طرح سے جان لے گا ظاہر ہو جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے بھی جان لیں گے کہ کون اپنے ایمان کے دعوے میں سچا ہے اور کون اپنے ایمان کے دعوے میں جھوٹا ہے کیونکہ آزمائش کے وقت امتحان کے وقت ہی پتہ چلتا ہے کہ کون کامیاب ہے اور کون ناکام ہے تو آزمائش تو ہونے والی ہے یہ اللہ کی سنت ہے
जो लोग भी तौहीद की दावत लाते हैं और पेश करते हैं या तौहीद की दावत पर कायम होते हैं उन्हें आजमाइशों से गुजरना पड़ता है। चुनांचे नूह अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जो अंबिया और रसूल आए सबको मुसीबतों से बलाओं से आजमाइशों से गुजरना पड़ा। और न सिर्फ ये कि उन पर जबानी हमले किए गए, किसी को जादूगर कहा गया और किसी को जो है काहिन कहा गया, दीवाना कहा गया, पागल कहा गया, माँ बाप दादा की मुखालिफत करने वाला कहा गया, मुख्तलिफ चीज़ें कही गईं, कहना तो दरकिनार। उसके अलावा जो जहनी और जिस्मानी अजियतें दी गईं बजामे खेश यहूदियों ने ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ा दिया अपनी समझ के मुताबिक, अल्लाह ने ऊपर उठा लिया लेकिन इन्होंने अपनी समझ के मुताबिक ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ा दिया, बहुत सारे नबियों को कत्ल कर दिया। फिरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जरूनी अक्तुल मूसा वलियदउ रब्बा, मुझे मूसा को कत्ल कर लेने दो, बुलाए अपने रब को, देखता हूँ क्या करता है। ये फिरौन का दावा था, मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करना चाहता था लेकिन अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की हिफाजत की, मूसा अलैहिस्सलाम की दावत तौहीद की हिफाजत की। मूसा अलैहिस्सलाम के बाद भी वो दावत दूसरे अंबिया लेके आते रहे और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दावत लेके आए तो क्या आपको छोड़ दिया गया? नहीं। आप सही बुखारी पढ़ें, कुरान मजीद पढ़ें और हदीस की किताबें पढ़ें, सीरतुन नबी की किताबें पढ़ें, तारीख इस्लाम की किताबें पढ़ें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन किन मुश्किलात से गुजरना पड़ा, क्या क्या दुख झेलना पड़ा, क्या क्या सख्तियां बर्दाश्त करनी पड़ी, क्या क्या मुसीबतें उठानी पड़ी। और जबकि आप जब ये देखें कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपने वालिद की नादिर निशानी थी अपने दादा के लिए, अब्दुल मुत्तलिब के 10 बेटे पैदा हुए जिनमें छोटे बेटे अब्दुल्ला बहुत चहेते थे, अब्दुल्ला की शादी हुई और शादी होने के बाद बच्चा हमन ठहरा, अभी बच्चा पैदा नहीं हुआ कि अब्दुल्ला की वफात हो गई, अब्दुल मुत्तलिब के बेटे अब्दुल्ला की वफात हो गई, बेटा अभी जो है पेट में है, उसके बाद बेटा पैदा हुआ, दादा का कितना चहेता बेटा था, नाम ऐसा नाम रखा जो कि अरब में मालूम ही नहीं था, मोहम्मद नाम रखा, मोहम्मद जिसकी हर कोई तारीफ करे, ऐसा शानदार नाम रखा अब्दुल मुत्तलिब ने। और उसके बाद में निहायत ही इज्जत और इकराम के साथ कहते हैं कि उनके बहुत सारे पोते थे, उनकी जब मजलिस लगाई जाती थी अब्दुल मुत्तलिब की तो वो मजलिस पे अकेले बैठते थे, कोई पोता कोई बेटा किसी को हिम्मत नहीं होती थी करीब आए, दादा को वो इज्जत और एहतराम था अरब में, लेकिन जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही में खेलते हुए आते थे तो कहते थे मेरे बेटे को आने दो, इस मेरे पोते को आने दो, इसकी शान अलग है। तो इनको इतने एहतराम के साथ, इतनी मोहब्बत के साथ, इतने नाजो नियम में पाला गया, आप दुख नहीं जानते थे। हाँ, बाप की वफात का गम अलग बात है, फिर माँ की जल्द वफात का गम अलग बात है, लेकिन आराम दिया गया, इन्हें तकलीफ नहीं पहुंचाई गई, इन्हें अजियत नहीं पहुंचाई गई। और चूंकि बहुत ही शरीफ, बहुत ही नेक, बहुत ही आला अखलाक के मालिक थे, अरब के लोग एहतराम करते थे, इज्जत करते थे, 40 साल की जिंदगी आप पूरे अरब के लोगों के सामने थी, लेकिन जैसे ही आपने कहा कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, एक अल्लाह की इबादत करो, ये जो बुतों को बना रखा है, होबल को बना रखा है, लात को बना रखा है, उज्जा को बना रखा है, मनात को बना रखा है, काबा के अंदर जो 360 मूर्तियां तुमने लगा रखी हैं, इनकी इबादत ना करो, ये किसी लायक नहीं है, ये ना नफा पहुंचा सकते हैं ना नुकसान पहुंचा सकते हैं। वही पूरा अरब, वही सारे मक्का के लोग जो आपकी इतनी इज्जत करते थे, सबके सब आपके दुश्मन बन गए, आपके रास्तों में कांटे बिछाने लगे, आपको मारने की साजिश करने लगे, आपको आपके वतन से निकाल दिया गया, आपको जो है कैसी कैसी तकलीफें दी गई, ये देखते हैं सही बुखारी की हदीस जिसके बयान करने वाले उरवा इब्ने जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। सही बुखारी में हदीस 3856 नंबर पर है, वो कहते हैं कि मैंने अब्दुल्ला इब्ने अम्र इब्ने आस से पूछा कि मुझे बताइए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुशरिकीन ने क्या सख्त से सख्त तकलीफ पहुंचाई। बहुत सारी तकलीफें थी उनको उस मौके पर जो याद आया उन्होंने बयान किया। उन्होंने कहा एक दिन की बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में हिजर के अंदर सलात पढ़ रहे थे। आप जानते हैं कि काबा जो चौकोर इमारत बनी हुई है उसके बगल में थोड़ा सा हिस्सा
हिजर का घेरा हुआ है। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस हिजर के अंदर सलात अदा कर रहे थे, सलात पढ़ रहे थे कि इतने में एक बदबख्त जिसका नाम उकबा बिन अबी मुआइद था, वो आया और उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके कंधों से पकड़ा और उसके बाद आपके कपड़े को लेकर आपकी गर्दन में लपेटा और आपको उसने गले से गला घूंट देना चाहा कि ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर जाएं और दुनिया से ख़त्म हो जाएं। और ये सिलसिला जो समझते थे कि उनके बाप दादा और उनके पूर्वजों और उनके पुरखों के तरीके के खिलाफ जो ये दावत हो रही है, वो दावत ख़त्म हो जाए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को मालूम हुआ, दौड़े दौड़े आए, उस शख्स को उसके कंधों से पकड़ा, उसे झटका दिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर किया और कहा, अतक्तुलूना रजुलन अन यकूल रब्बी अल्लाह, तुम एक शख्स को सिर्फ इस बुनियाद पर कत्ल कर देना चाहते हो कि वो कहता है मेरा रब अल्लाह है, इस बुनियाद पर कत्ल कर देना चाहते हो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मार देने की कोशिश की गई, जान से मारने की कोशिश की गई, लेकिन अल्लाह जिसको रखे उसको कौन चखे, अल्लाह जिसकी हिफाजत करेगा उसे कोई खत्म नहीं कर सकता है। ये ईमान पैदा किया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा में। और आप इंतहाई जरी, इंतहाई बहादुर थे, आप कभी किसी से डरने वाले और दबने वाले नहीं थे। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तालीम अपने मानने वालों को और अपने ईमान रखने वालों को दी है। चुनांचे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वमन अहसनु कौलम मिम्मन दआ इलल्लाह वअमिला सालिहन वकाल इन्नी मिनल मुस्लिमीन, उससे अच्छी बात और किसकी हो सकती है जो कहे कि मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। अल्लाह की तरफ बुलाना ये सबसे अच्छी बात है, सबसे आला बात है, सबसे प्यारी बात है कि आदमी लोगों को रब की तरफ बुलाए, मालिक की तरफ बुलाए, पैदा करने वाले की तरफ बुलाए और कहे उस पैदा करने वाले को छोड़कर और किसी की इबादत मत करो। ये सबसे अच्छी बात है दुनिया की। और उसके बाद इस पर खुद भी अमल करे, आमिला सालिहन, नेक अमल करे जिससे उस अल्लाह की रजा हासिल होती हो, वो अमल करे। वकाल इन्नी मिनल मुस्लिमीन, और कहे कि मैं मुसलमान हूँ, अलल एलान, डंके की चोट पर अलल मैं कहे मुसलमान हूँ। आप ये सोचें कि जिस वक्त मक्का में आयत उतरी, उस वक्त ये कहना किसी भी मजमा में जाकर के कहीं खड़े होकर ये कहना कि मैं मुसलमान हूं, आसान बात थी। इसका मतलब जंगल के दरिंदों को दावत दे देना था कि आओ मुझ पर हमला करो। कभी तो कहते आ बैल मुझे मार, एक ही बैल की बात होती है ना। लेकिन उस मजमे में जो सबके सब दुश्मन है, उसमें जाके कहना मैं मुसलमान हूं, ये गोया जंगल के दरिंदों को दावत देना था कि आओ मैं मुसलमान हूं, हमला करने की दावत देना था। लेकिन उसके बावजूद अल्लाह ने ये कह के ये बताया कि मुसलमान जरी होते हैं, मुसलमान दिलेर होते हैं, मुसलमान बहादुर होते हैं। बुजदिलों का काम नहीं है कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह की तरफ बुलाएं, ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत दें, ला इलाहा इल्लल्लाह पे कायम रहें, ये बहादुर होते हैं। चुनांचे इस बहादुरी को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी जिंदगी में साबित किया और बार बार जो है ये बहादुरी आपसे जाहिर हुई। आप जबकि आपने अपने सहाबा को उनके साथ नरमी करते हुए आपने कहा मक्का से आप हिजरत कर जाओ, आप मक्का छोड़ दो, हबशा में जाके आप अपने ईमान पे रह सकते हो, लेकिन खुद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी मक्का में रुके रहे जहां सब आपके दुश्मन थे, आप रुके रहे और आप अल्लाह की तरफ बुलाते रहे। सहाबा मदीना की तरफ हिजरत करके जाते रहे लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी मक्का में रुके रहे। जब सारे सहाबा चले गए तब आप सबसे आखिर में गए, आप कायद थे, आप रहनुमा थे, आप रहबर थे, आप अल्लाह ताला की तरफ से रसूल भेजे हुए रसूल थे, आप सबसे ज्यादा बहादुर थे। और अल्लाह तबारक व तआला ने आपके दिल को वो सबात, वो पुख्तगी, वो कुव्वत अता फरमाई थी जो और किसी को हासिल नहीं थी। आप देखें जब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का के बाद ताइफ की तरफ निकले और बनू सकीफ से जंग के लिए निकले तो क्या हुआ, चूंकि अभी मक्का में बहुत सारे लोग नए नए मुसलमान हुए थे और तेजी से वो लोग कहने लगे आज तो हमारी इतनी बड़ी तादाद हो गई है, मक्का भी फतेह हो गया, मदीना से तो मुसलमान साथ में थे ही, इतनी बड़ी तादाद हो गई है आज हमें कोई हरा नहीं पाएगा, लन नुग़लब अल-यौम मिन क़िल्लत, तादाद की कमी की वजह से आज हम शिकस्त नहीं खाएंगे। जब ये कहकर के बनू सकीफ की तरफ अकड़ते हुए बढ़े तो अल्लाह ने दिखा दिया कि तादाद की कमी या ज्यादती से कुछ नहीं होता, तुम्हारी तादाद ज्यादा है लेकिन तुम आज देखो कैसे भागते हो, अल्लाह ने दिखाया। और चुनांचे जब मुसलमान बनू सकीफ की तरफ बढ़ने लगे तो बनू सकीफ के लोगों ने किया ये था कि वो पहाड़ों पे बैठ गए थे चुपके से, और उसके बाद जब मुसलमान वादियों में से पहाड़ों के बीच के रास्ते से गुजरने लगे उन्होंने ऊपर से तीर बरसाना शुरू किया, सब भागने लगे।
कह रहे थे आज हमारी बड़ी तादाद है ना, आज हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। बद्र में 313 थे और 313 1000 के सामने जम गए और जो है ऐसे काटा जैसे गाजर मूली काटते हैं, लेकिन आज इतनी बड़ी तादाद थी ऐसे पीठ फेर के भागे कि सब भागते बन रहे हैं। यहां तक कि जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी से उतर गए। आप सवारी पे सवार थे, आप अपनी सवारी से उतर गए। भागने के वक्त तो आदमी सवारी पे रहता है, लेकिन बहादुर आदमी सवारी से उतर जाता है। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी से उतरे और आपने ऐलान किया, अनन नबीला कदिब अन इब्न अब्दुल मुत्तलिब, मैं झूठा नबी नहीं हूं, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं। और उसके बाद आप अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु जो आपके साथ में थे, कहा अब्बास पुकारो अयना अस्हाबु शजरा, दरख्त के नीचे जिन्होंने बैत की थी वो लोग कहां हैं, कहां भाग रहे हो, अंसार कहां है, फलां कहां है। आपने जो है उन ईमान वाले सहाबा को जो कि आपके साथी थे, जो सच्चे साथी थे, जो इस वक्त गलत लोगों के बीच में पड़ करके और वो भी पीछे भाग गए थे, सबको जब आवाज दी दोबारा वो पलट के आए और इस तरह झपटे कि ताए फतेह हो गया। सकीफ को इतना ज्यादा माले गनीमत मिला जो कभी नहीं मिला। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुजाअत थी, ये आपकी बहादुरी थी, लेकिन आपने सब्र किया, आपने झेला, आपने तकलीफें बर्दाश्त की। ये सब किस लिए? अल्लाह के दीन को कायम रहने के लिए, अल्लाह की तौहीद को कायम करने के लिए। ला इलाहा इल्लल्लाह पे डटे रहे, ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में आपने कोई समझौता नहीं किया, ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में कोई समझौता नहीं। आप देखें एक बार अली रजी अल्लाह उन्होंने खुतबा दिया और अली रजी अल्लाह उन्होंने लोगों से पूछा कि लोगों मुझे बताओ सबसे ज्यादा बहादुर कौन है। लोगों ने कहा आप। आपने कहा ठीक है मैं बहादुर हूं, अगर कोई अकेला मेरे सामने आ जाए तो मैं बदला पूरा कर देता हूं, मैं उसके साथ पूरा इंसाफ करता हूं, मैं उससे निपट लेता हूं, लेकिन मैं ये नहीं पूछ रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं जो बहुत बड़ा बहादुर हो उसका नाम बताओ। तो लोगों ने कहा कि हमें तो नहीं मालूम, आप ही बताइए। कहा अबू बकर सिद्दीक बहादुर थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीबी साथी, सबसे ज्यादा करीब रहने वाले, सबसे बड़े बहादुर। का सबसे ज्यादा बहादुर वो थे जब बद्र की लड़ाई हुई और ये हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए आपके साथ में कौन रहे, तो ये फैसला हुआ कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु रहे, सारे सहाबा मुकाबले में रहेंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु नंगी तलवार के साथ आपके साथ रहेंगे। कोई भी आए, किसी तरफ से भी आए, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु तन्हा काफी। तो ये बहादुरी थी उनकी कि अकेले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत पे थे। इसी तरह से कहते हैं अली रजी अल्लाह ये भी बयान करते हैं, ये रिवायत अगर आपको देखना है तो इसे इमाम ने कसीर ने अलविदाया और निहाया में तीसरी जिल्द और सफा 272 में जिक्र किया है। बहरहाल कहते हैं कि अली रजी अल्लाह कहते हैं कि एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में आप ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत पेश कर रहे थे और लोगों से कह रहे थे कि लोगों अल्लाह के सिवा जिनकी भी तुम इबादत करते हो, जिनके लिए अपना माथा टेकते हो, जिनके लिए सर झुकाते हो, जिनसे दुआएं मांगते हो, सबको छोड़ दो, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो। इतने में कुरैश के लोग चारों तरफ से आ गए, कोई आ रहा था गाली बक रहा था, कोई बुरा भला कह रहा था, कोई आपको धक्के दे रहा था, कोई मार पीट रहा था, कोई कह रहा था यही शख्स है जो कहता है सबको छोड़ दो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो, सब अपने अपने हिसाब से। इतने में अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु दौड़ते हुए आए और आपने उस पूरे मजमे को इस तरह से किसी को इधर ढकेला, किसी को उधर ढकेला, किसी को उधर ढकेला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहिफाजत वहां से निकाला और कहा अतक्तुलून रजुलन अन यकूल रब्बी अल्लाह, एक आदमी को सिर्फ इस बिना पर कत्ल कर देना चाहते हो कि वो अपना रब अल्लाह को मानता है। तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ये इस कदर बहादुर थे, इस बहादुरी का चर्चा करके अली रजी अल्लाह अन्हु उस कदर रोए, इस कदर रोए कि उनकी दाढ़ी तर हो गई। और उसके बाद उन्होंने कहा लोगों मुझे बताओ कि वो बहादुर ज्यादा था जो आले फिरौन का मोमिन था या अबू बकर सिद्दीक ज्यादा बहादुर थे। लोगों को कोई जवाब नहीं बन पड़ा। आप ये समझें कि मूसा अलैहिस्सलाम के जब कत्ल की मंसूबा बंदी की जाने लगी फिरौन की तरफ से, तो एक शख्स जो कि फिरौन के कबीले में था लेकिन दिल में ईमान छुपाए हुए था, मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान दिल में छुपाए हुए था, वो तेजी से वहां से निकला और जाके मूसा अलैहिस्सलाम को खबर दी और कहा कि आप ये शहर छोड़ के चले जाएं, आपके खिलाफ साजिश हो रही है, आपको कत्ल करने का प्लान बनाया जा रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम चले गए तो अल्लाह ताला ने बताया उस शख्स के बारे में यक्तुमु ईमाना, कि वो अपना ईमान छुपा रहा था, उसके अंदर इतनी बहादुरी नहीं थी कि वो अपने ईमान का ऐलान कर दे।
तो वो उसने मूसा अलैहिस्सलाम के बचाव के लिए, उनकी हिफाजत के लिए उसने काम किया, अल्लाह ने कुरान पाक में उसकी तारीफ की। लेकिन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उन्होंने अल्लाह पर ईमान का ऐलान भी किया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत भी की। इसलिए अबू बकर सिद्दीक उस मोमिन आले फिरौन के जैसे हजारों करोड़ों लाखों करोड़ों के मुकाबले में अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उन्होंने का दर्जा बड़ा है, क्योंकि इन्होंने ईमान का खुद भी ऐलान किया और उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत में और आपकी तौहीद की हिमायत में भी उतरे। इसी तरह से मेरे भाई उमर रजी अल्लाह उन्हों की बहादुरी देखते हैं। उमर रजी अल्लाह उन्हों जब मुसलमान हुए तो उन्होंने देखा, कहा कि देखते हैं कि ये खबर कितनी तेजी से, कौन शख्स है जो पूरे मक्का में फैला सकता है कि उमर मुसलमान हो गए। लोगों ने बताया कि एक शख्स जिसका नाम जमील अल जुमही है। जमील अल जुमही ये बहुत ज्यादा खबरों के फैलाने में मशहूर था। लोगों ने कहा उसको जाके बता दो और डंका पीट देगा कि उमर मुसलमान हो गए। उन्होंने जाके उससे कहा, कहा कि तुम्हें पता है जमील इब्ने मामर अल जुमही कि मैं मुसलमान हो गया हूं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मैंने इख्तियार कर लिया है। वो वहां से उठा तेजी से, उसके पेट में पचा नहीं और वो भागते भागते मस्जिद हराम के दरवाजे पे पहुंचा और उसने वहां ऐलान करना शुरू किया, बुलंद आवाज से चीखना शुरू किया कि लोगों, खत्ताब का बेटा उमर बद्दीन हो गया है। वो पीछे खड़े थे उमर रजी अल्लाह, उन्होंने कहा बद्दीन नहीं हुआ हूं, मुसलमान हुआ हूं। ला इलाहा इल्लल्लाह का मैंने इकरार किया है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का मैंने इकरार किया है, मैं बद्दीन नहीं हुआ हूं, मैं मुसलमान हुआ हूं। तो उन्होंने ये कहा और उसके बाद में कुरैश के लोग अपनी अपनी मजलिसों से उठ के आने लगे। कहा उमर जो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने मुखालिफ थे, आज बदल गए, क्या हो गया? उनको वाकई जब उन्हें उन्हें यकीन हुआ, देखा कि उमर रजी अल्लाह अपने इस्लाम का ऐलान कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, तो उस वक्त पिल पड़े उमर रजी अल्लाह उन्होंने मारने के लिए। उमर रजी अल्लाह उन्होंने भी क्या किया कि ऐसे मार खाते रहे, वो भी उन्होंने जो हो सका उनसे वो भी बदला लेते रहे। कहते हैं उस वक्त से लेकर जबकि सूरज में खूब तेजी आ गई तब तक ये मार धार चलती रही, वो मारते रहे, मार खाते रहे और मारते रहे, अपने हिसाब से दिफा करते रहे, यहां तक के जो है सूरज, यहां तक कि उमर रजी अल्लाह उन्हों थक के बैठ गए और उसके बाद कहने लगे कि जो करना हो कर लो, अल्लाह की कसम, मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूं कि तुम अगर ये चाहते हो कि मैं जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन छोड़ दूं या अल्लाह की नेमत तौहीद छोड़ दूं तो ये नामुमकिन है। अगर हम लोग 300 लोग हो जाएं तो या तो मक्का में तुम रहोगे या हम रहेंगे। उमर रजी अल्लाह उन्होंने कहा तुम क्या समझते हो। उमर रजी अल्लाह उन्होंने उसके बाद में फिर थोड़ी देर के बाद मक्का का एक मुअज्जज शख्स निहायत ही कीमती जोड़े पहने हुए कोई सरदार बहुत ही शानदार लिबास में जो है जो जिसपे की सोने की कढ़ाई की हुई वो पहुंचा और लोगों ने उससे जाके शिकायत की, कहा उमर बद्दीन हो गया है, उमर ने अपना दीन छोड़ दिया है। तो उसने कहा, कहा जाने दो, उमर अगर मुसलमान होता है तो तुम्हें क्या तकलीफ है। वो समझदार था, वो सरदार था और वो समझता था कि अगर उमर से लड़ाई मोल लेंगे तो क्या नुकसान होगा, इसलिए उसने समझदारी का मुजाहरा किया। उमर से कोई हमदर्दी नहीं थी, उसे हमदर्दी थी मक्का के हालात से, इसलिए उसने क्या कहा, कहा एक शख्स अपने लिए जो दीन चाहे इख्तियार करे, तुम्हें आखिर क्या पड़ी है। वो शख्स अगर कोई उसको छोड़ दो और तुम क्या ये समझते हो कि अगर तुम उमर को मार दोगे तो उमर का कबीला जो के बनु अदी इब्ने काब का कबीला है क्या ये लोग तुम्हें यूं ही छोड़ देंगे, वो बदला नहीं लेंगे, तो पूरे मक्के में आफत नहीं मच जाएगी, तुम क्या समझते हो। उसके बाद उसने कहा जाने दो, उस शख्स को कुछ नहीं कहना। और उसके बाद ये कहते हैं अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह उन्हों कि जब मदीना हिजरत करके पहुंच गए तो मैंने अपने बाप से जाके पूछा उमर रजी अल्लाह उन्हों से कि वो आदमी कौन था, अल्लाह उसे जजाए खैर दे। कहा वो आस इब्ने वाइल अस्सहमी था, अल्लाह उसे जजाए खैर न दे। आस इब्ने वाइल अस्सहमी था, उसने जो है आके ये झगड़ा खत्म कराया था। बहरहाल ये सीरत इब्ने हिशाम की पहली जिल्द 370 में है, बिदाया व निहाया में। इसी तरह से और भी बहुत सारी किताबों में मौजूद है ये किस्सा कि इस तरह से ये वाकया हुआ। कहना यह है कि मुसलमान अपने दीन पर और तौहीद पर बहुत जो है मजबूती के साथ इस्तेकामत के साथ कायम रहता है, उसके लिए जो तकलीफ भी बर्दाश्त करना हो वो बर्दाश्त करता है लेकिन ईमान नहीं छोड़ता। और इस मजलिस में जो कि चंद मिनट की मजलिस है, जाहिर बात है कि बहुत सारे किस्से नहीं बताए जा सकते, लेकिन चंद और वाकयात को हम तेजी से लेते हैं।
कि सहाबाए किराम ने तौहीद पर कायम रहने के लिए क्या क्या तकलीफें झेली। बिलाल इब्ने रबाह हबशी रजी अल्लाह अन्हु इन्हें उमैया बिन खलफ उनके ईमान की वजह से सख्त तकलीफ देता था। आप जानते हैं कि अरब की धूप किस कदर सख्त होती है और यहाँ की गर्मी, खासतौर पर मक्का की गर्मी किस कदर तेज होती है। उस गर्मी में वो इनका मालिक उमैया इब्ने खलफ बिलाल रजी अल्लाह अन्हु को नंगी पीठ रेत पे, गर्म रेत पे दोपहर के वक्त में लिटा देता था और उसके बाद सीने पे गर्म पत्थर ला के रख देता था और कहता था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर दो नहीं तो ऐसे ही मर जाना। तो उसके बावजूद क्या कहते थे? अहद अहद, मैं एक अल्लाह को मानने वाला हूं, मैं एक अल्लाह को मानने वाला हूं। बिलाल रजी अल्लाह अन्हु कभी उन्होंने कुफार को खुश नहीं होने दिया कि तकलीफ में भी कभी वो कह दें कि नहीं मैं तुम्हारे बुतों को मानता हूं। अपने नफ्स को कहा ये तो नफ्स अल्लाह का दिया हुआ है, ये जान तो अल्लाह की दी हुई है, जान ईमान पे उसका खात्मा हो, इसलिए कभी नहीं उन्हें इस पर मुतमईन होने दिया। बहरहाल वो हमेशा अहद अहद ही कहते रहे। ये इसाबा फी तमीज़ सहाबा जिल्द एक सफ़ा 165 में और इसी तरह से सेर आलामिन नुबला और बहुत सारी सीरत की किताबों में मौजूद है। इसी तरह से अम्मार इब्न यासिर रजी अल्लाह अन्हु, ये पूरा खानदान अम्मार इब्न यासिर रजी अल्लाह अन्हु, उनके वालिद यासिर, उनकी वालिदा सुमैया, इन सबको अल्लाह के लिए कितनी तकलीफ दी गई। मक्का में इनको मारा गया, सताया गया, पीटा गया, यहां तक कि इनकी अबू जहल बदबख्त ने नीजा लेकर के इनकी मां सुमैया के अगली शर्मगाह में मारा जिसकी वजह से वहीं उनकी जान चली गई। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से गुजरते थे और कहते थे सब्रन आला यासिर फइन्ना मौइदकुमुल जन्ना, ऐ यासिर के खानदान वालों सब्र करो, जन्नत में मुलाकात होगी, जन्नत में मुलाकात होगी। एक आदमी तकलीफों में हो और उसे कहो ये एक झोपड़ी, टोटी झोपड़ी में रह रहा हो जिसमें ना कोई हिफाजत हो, ना कोई सेफ्टी हो, ना कोई आराम हो, सर्दी गर्मी से हिफाजत ना हो, कीड़ों मकोड़ों से हिफाजत ना हो और सामने एक बिल्डिंग बन रही हो, कहा जाए 6 महीने के बाद ये बिल्डिंग तुम्हारी है, वो उसको कोई तकलीफ का कोई एहसास नहीं होगा क्योंकि उसे यकीन है कि ये तो मुझे बनने वाला है, 6 महीने के बाद मिलने वाला। जिस शख्स को ये यकीन हो कि अल्लाह मुझे जन्नत देने वाला, तो दुनिया की तकलीफों का उसके नजर में क्या है, बस ये है कि अल्लाह पर ईमान हो, अल्लाह के रसूल पे ईमान हो, उसके लिए जज्बा हो, पूरी तरह से ईमान में मजबूती हो, तो वो शख्स ऐसा कर सकता है। चुनांचे अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको कहते थे कि जन्नत में वादा है और अल्लाह उनसे राजी हुआ और वो अल्लाह से राजी हुए। यकीनन उनके लिए, सहाबा के लिए जिस तरह अल्लाह ने अपनी रजा का ऐलान किया है उस पर हमारा यकीन और ईमान है। इसी तरह से आप देखें सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु जब वो मक्का छोड़कर मदीना जाने लगे तो मक्का के लोग आकर के उन्होंने घेर लिया और कहा कि तुम मक्का में आए थे तो खाली हाथ आए थे, तुम्हारे पास कुछ नहीं था, मक्का में तुमने कमाया, आज तुम मदीना चले जाओगे, माल के साथ जाओगे, हम जाने नहीं देंगे। कहा अच्छा ये बताओ पूरा माल तुम्हारे हवाले कर दें तो जाने दोगे? उन्होंने कहा हाँ पूरा माल दे दिया और खाली हाथ निकल गए मक्का। कहा कि मैं अपने रब की इबादत और अपने तौहीद पे कायम रह पाऊंगा, मुझे माल की जरूरत नहीं। माल भी दिया हुआ अल्लाह का और जान भी दी हुई अल्लाह की। चुनांचे उन्हीं के बारे में वो आयत नाजिल हुई है जिसमें है वमिन नासी मन यशरी नफ्सहु इब्तिगा मरदातिल्लाह वल्लाहु रऊफुम बिल इबाद। इसी तरह से अब्दुल्लाह इब्ने अब्दुल असद अबू सलमा रजी अल्लाह अन्हु का वाकया मारूफ है कि अबू सलमा रजी अल्लाह अन्हु को किस तरह उनकी बीवी से अलग कर दिया गया, उनके बच्चों से अलग कर दिया गया, किस तरह से वो अकेले उन्होंने हिजरत की, बच्चे का हाथ तोड़ दिया गया, बीवी जो है कई कई महीनों तक बैठ करके उनकी याद में तड़पती रही, रोती रही और उसके बाद फिर उसे मदीना जाने दिया गया। ये दिलखराश वाकया जानते हैं। इसी तरह से जब मक्का में बहुत ज्यादा सहाबाए किराम को सताया जाने लगा, सही बुखारी में 3639 नंबर पर यह हदीस मौजूद है, खब्बाब रजी अल्लाह अन्हु आते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत करते हैं, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के साए में एक जो है चादर से टेक लगाए हुए बैठे हुए थे। खब्बाब रजी अल्लाह अन्हु आके कहते हैं कि अल्लाह के नबी मुशरिकीन की तरफ से बहुत ज्यादा तकलीफों का सामना है, ऐ अल्लाह के नबी आप अल्लाह से दुआ कीजिए, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पहले टेक लगाए आराम से बैठे थे आप उठ गए और गुस्से से आपका चेहरा सुर्ख हो गया और अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पहले की जो उम्मतें थी उन्हें लोहे की कंघी से उनके चमड़े को और उनके गोश्त को नोच लिया जाता था, यहां तक कि हड्डी नजर आने लगती थी और उसके बावजूद वो अपने दीन पे कायम रहते थे, तौहीद पे कायम रहते थे, किसी किसी के सर पे आरी रख के चीर दिया जाता था,
दो हिस्से में कर दिया जाता था, उसके बावजूद वो अपना दीन नहीं छोड़ते थे। अल्लाह की कसम, अल्लाह तबारक व तआला इस दीन को गालिब करके रहेगा, यहां तक कि सना से लेकर हजरमौत तक काफिले अमन व अमान के साथ चलेंगे, उन्हें अल्लाह के सिवा किसी का डर नहीं होगा, और उन्हें अपनी बकरियों के बारे में भेड़िए का डर होगा। यहां दो डर बताया, एक तो कहा सिर्फ अल्लाह का डर होगा, और फिर कहा भेड़ियों का डर होगा बकरियों के बारे में। ये बताया, बताना मकसूद ये था कि डर दो तरह का होता है, एक डर तौहीद वाला डर होता है और एक डर तबई डर होता है। तबई डर तौहीद से टकराता नहीं है। अगर कोई अपनी बकरियों के बारे में डर रहा हो कि किसी तरफ से भेड़िए ना आ जाएं जो मेरी तकलीफ बकरियों को तकलीफ पहुंचा दें, कोई बकरी उठा ले जाएं या बकरी खा लें, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसके यहाँ शिर्क है, उसके यहाँ शिर्क नहीं है। यह बताने के लिए कि तबई खौफ है, शेर से डर लगे, जो है बिच्छू से डर लगे, सांप से डर लगे, पागल कुत्ते से डर लगे, तो ये डर ये तबई खौफ है, ये शिर्क वाला खौफ नहीं है। और दूसरा खौफ जो शिर्क वाला खौफ है कि अल्लाह की तरह से जब किसी से खौफ हो जाए, जो कोई समझे कि मेरी मौत और जिंदगी का मालिक अल्लाह नहीं कोई और है, मौत और जिंदगी का मालिक कौन है, अल्लाह है, तो जिसका ईमान हो कि मेरी मौत और जिंदगी का मालिक अल्लाह है, मेरा जीना मरना अल्लाह के हाथ में है, रिस्क जो चाहेगा अल्लाह वो मिलने वाली है, कायनात में अल्लाह जो चाहे वो होगा, जिसका ये ईमान हो तौहीद पर है, तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम लोग जल्दी कर रहे हो, सब्र करो अल्लाह के लिए, और अल्लाह तबारक व तआला जुल्म की इन बदलियों को कैसे छांटेगा और कैसे खत्म करेगा तुम देखोगे। और चुनांचे ये हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से आपने आपके सहाबा ने हिजरत की, मदीना मुनव्वरा गए, और उसके बाद में मक्का, न सिर्फ मदीना मुनव्वरा बल्कि मक्का मुकर्रमा और पूरे अरब पे इस्लाम का परचम लहराया, अमन का परचम लहराया, हर जगह से जुल्म ज्यादती का खात्मा हुआ। न बच्चियों पे जुल्म, न औरतों पे जुल्म, न गुलामों पे जुल्म, न कमजोरों पे जुल्म, न जो है छोटे बड़े में किसी तरह से कोई ताकतवर किसी कमजोर को जिस तरह चाहे कच्चा चबा जाए जैसा समझते थे, ऐसा नहीं हुआ। आपने पूरे अरब में इस्लाम की बुनियाद पर, कुरान की बुनियाद पर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई सच्ची तालीमात की बुनियाद पर, इस्लाम के कानून पर आपने अमन कायम किया कि जिसमें किसी तरह से जुल्म व ज्यादती का कहीं कोई गुंजाइश नहीं है, जुल्म व ज्यादती की, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे कायम किया। मेरे भाइयों, लेकिन एक मसला चलते चलते मैं ये बता दूं कि असल यही है, एक ईमान वाले के बारे में असल यही है कि वो कभी भी ईमान को छोड़ने के लिए, तौहीद को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता, कितनी भी तकलीफ आए, कितनी भी मुसीबतें आए। लेकिन कभी ऐसा आ सकता है कि कभी कमजोर पड़ जाए, इंसान है, आदम का बेटा है, कभी कमजोर पड़ सकता है। अगर ऐसी सूरत हाल है और वो जबान से कुफर की बात कह देता है तो कोई हर्ज की बात नहीं, दिल में अगर वो ईमान पर मुतमईन है और जबान से वो कुफरिया बात कह देता है तो उस पर कोई गुनाह नहीं, कोई हर्ज नहीं। कुरान पाक में सूरह नहल की आयत नंबर 106 में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, मन कफरा बिल्ला मिन बाद ईमानिही इल्ला मन उकरिहा व कल्बुहु मुतमईन बिल ईमान वलाकिन मन शरह बिल कुफ्र सदरा फअलैहिम गदबुम मिन अल्लाह व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। जो आदमी ईमान लाने के बाद कुफर पे चला जाए, ईमान लाने के बाद कुफर की तरफ लौट जाए, हाँ वो आदमी जिसे मजबूर कर दिया जाए, इल्ला मन उकरे जिस शख्स को मजबूर कर दिया गया हो, वकल्बहु मुतमईनुन बिल ईमान और उसका दिल ईमान पर पूरी तरह मुतमईन है, ईमान पे पूरी तरह मुतमईन है, लेकिन जबान से कुफ्रिया कलमा कहने के लिए उसे मजबूर कर दिया गया तो फिर उस पर कोई उसकी कोई गलती नहीं है। वलाकिन मन शरह बिल कुफ्र सदरा, लेकिन जो आदमी खुले दिल से कुफ्र को कबूल कर ले, फअलैहिम गज़बुन मिन अल्लाह वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, तो ऐसे लोगों पर अल्लाह का गजब है, अल्लाह की नाराजगी है और अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा अजाब उनके ऊपर आने वाला है जो खुले दिल से कुफर को और शिर्क को कबूल कर ले। खुले दिल से कभी एक साहब ईमान कुफर और शिर्क को नहीं कबूल कर सकता। एक आखिरी वाकया बयान करके मैं दर्स को खत्म कर देता हूँ। ये वाकया उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु के जमाने में पेश आया, जो सियर आलमीन नुबला इमाम ज़हबी ने जिल्द 2 सफ़ा 14 पर और इसाबा फी तमीज़ सहाबा में हाफिज इब्ने हजर रहमहुल्लाह ने जिल्द 2 सफ़ा 269 पर जिक्र किया है कि उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने रूमियों की तरफ एक लश्कर भेजा, उसमें बहुत सारे मुसलमान कैद हो गए, बहुत सारे मुसलमानों को उन्होंने कैदी बना लिया, उसमें अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफ़ा भी थे,
رضی اللہ عنہ، وہ لوگ عبداللہ ابن حذافہ کو لے کر کے اپنے بادشاہ کے پاس گئے اور کہا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لانے والا صحابی ہے. اس نے کہا اچھا یہ بتاؤ، میں اپنی آدھی بادشاہت تمہیں دے دیتا ہوں، تم نصرانی ہو جاؤ گے، تم عیسائی بن جاؤ گے، تم اپنا دین چھوڑ دو گے، میں آدھی بادشاہت دینے کے لیے تیار ہوں. عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ عنہ نے کہا آدھی بادشاہت کیا، پوری بادشاہت دے دو، تم جس کے مالک نہیں ہو پورے عرب کی بادشاہت بھی مجھے مل جائے تو میں اللہ کا دین چھوڑنے والا نہیں ہوں، میں اللہ کا دین نہیں چھوڑ سکتا. اس کے بعد کہا اچھا یہ بتاؤ، اگر تم میرے دین میری بات نہیں مانو گے، اگر تم یہ دین نہیں چھوڑو گے تو میں تمہیں قتل کر دوں گا. کہا کوئی بات نہیں، تم قتل کرنا چاہو قتل کر دو، تم سولی دینا چاہو سولی دے دو، لیکن تم مجھ سے یہ امید نہ رکھو کہ میں لا الہ الا اللہ کو چھوڑ دوں گا، میں اللہ کی توحید کو چھوڑ دوں گا، یہ نہیں ہو سکتا. اس کے بعد اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہاں لا کر کے ایک بہت بڑا دیگ جس میں پانی لا کے کھولایا جائے، تیل لا کے کھولایا جائے، اور اس کے بعد دو قیدیوں کو لا کے ان کے سامنے اس جلتے ہوئے کھولتے ہوئے پانی میں ڈال دیا جائے کہ فوراً گرتے ہی وہ سخت عذاب کے ساتھ وہ مر جائیں، اور اس کے بعد ان سے کہا جائے بولو تمہارا یہی حشر کریں گے، ابھی اس گرم کھولتے ہوئے پانی یا گرم کھولتے ہوئے تیل میں تم کو بھی ڈال دیں گے. عیسائیت قبول کرتے ہو، اسلام چھوڑتے ہو یا نہیں چھوڑتے ہو؟ ان کے سامنے لا کے دو قیدیوں کو اس طرح سے ڈالا گیا اور اس کے بعد ان کی آنکھوں سے آنسو آ گئے. اس بادشاہ کو بتایا گیا تو اس نے کہا، اس کو لالچ ہوئی کہ شاید ابھی ہمارا دین قبول کر لیں گے. انہوں نے کہا آنسو اس بات پہ آیا کہ میرے بدن میں صرف ایک جان ہے، میں یہ سوچتا ہوں کہ میرے بدن میں جتنے روئیں ہیں جتنے بال ہیں کاش اتنے جان ہوتے اور اللہ کے لیے میں ان سارے جانوں کو قربان کر سکتا. کیا سمجھتے ہو، لا الہ الا اللہ کو چھوڑ دیں گے جان کی وجہ سے؟ جان تو اسی اللہ کی دی ہوئی ہے، مالک اسی مالک کی جان دی ہوئی ہے، یہ کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ اور اس کے بعد جب وہ مایوس ہو گیا کہ اب تو ان سے ہم سزا دے کر کے تکلیف دے کر کے ان سے ایمان نہیں چھوڑوا سکتے، تو اس نے اب دوسری چال چلی. اس نے کہا ایسا کرو کہ میرے پیشانی کو بوسا دے دو، یعنی گویا مجھے عزت دے دو، بادشاہ ہے مجھے عزت دو، میری پیشانی کو بوسا دو، میں تمہیں آزاد کر دیتا ہوں. کہا مجھے نہیں، جتنے مسلمان قیدی ہیں اگر سارے مسلمان قیدیوں کو تم آزاد کرنے کے لیے تیار ہو تو میں تمہاری پیشانی پہ بوسہ دے سکتا. اس نے کہا سب کچھ ہو، تو انہوں نے اس کی پیشانی پہ بوسہ دیا اور اس کے بعد سارے مسلمان قیدیوں کو چھڑا کے لے کر آئے. اور جب مدینہ میں پہنچے تو عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا عبداللہ ابن حذافہ کی پیشانی کو ہر مسلمان چومے، انہوں نے اتنے سارے مسلمانوں کی جانوں کی حفاظت کی ہے، سب کو قید سے چھڑا کے لائے ہیں، انہوں نے اس کی وجہ سے اس کافر کی پیشانی کو بوسا دیا ہے، اس لیے ان کو سارے مسلمان عزت دیں. عمر فاروق رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے، کہا سب سے پہلے میں بوسا دیتا ہوں، اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بوسا دیا عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ عنہ کی پیشانی کو، اور اس کے بعد سارے مسلمانوں نے بوسا دیا. تو برا کہنا یہ ہے میرے بھائیوں کہ مسلمان اپنی توحید پر اپنے ایمان پر کبھی سودا کرنے کے لیے راضی نہیں ہوتا، یہ جان اللہ کی دی ہوئی ہے اور اسی اللہ کی طرف پلٹ کے جانا ہے. جب کوئی مصیبت آتی ہے تو ہم کیا پڑھتے ہیں، انا للہ وانا الیہ راجعون، انا للہ ہم سب اللہ کے ہیں، ہمارا مالک اللہ ہے، وانا الیہ راجعون اور ہم کو اسی کی طرف پلٹ کے جانا ہے. تو جو بھی مصیبت آئے اس مصیبت میں جب یہ پڑھتے ہیں اور اللہ کو یاد کرتے ہیں اور صبر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اترتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ہدایت ملتی ہے، راستہ ملتا ہے. مصیبتوں کے بعد جو نعمتیں اللہ نے رکھی ہیں وہ نعمتیں ملتی ہیں اس دنیا میں بھی اور مرنے کے بعد بھی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے دین پر ایمان پر استقامت کے ساتھ قائم رکھے اور ہر طرح کی آفتوں سے بلاؤں سے سارے مسلمانوں کو محفوظ رکھے اور ایسی نوبت نہ آئے کہ جس میں ہم کو اپنے ایمان کی آزمائش سے دوچار ہونا پڑے. اللہ تعالیٰ آزمائش کے بغیر یا ہلکی پھلکی آزمائش جو ہماری اپنی طاقت کے مطابق ہو اسی طرح کی آزمائش میں اللہ ہمیں ڈالے اور ہر آزمائش میں اللہ ہمیں کامیاب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا وسلم.